Okay, so we'll go to our first numerical on sedimentation tank. Now, first of all, the numerical seems, any numerical related to environmental engineering, it seems very big. A lot of theory written and a large paragraph, but actually it is very easy. It is just given in detail for you to understand. Otherwise, it is very easy. Okay. So the maximum daily demand at a water purification plant, that is nothing but the water treatment plant, has been estimated as 12 million liters per day. Okay, so that is water treatment plant mein ek din mein kitna pani aa raha hai, 12 million liters. Okay, maximum. Then design the dimensions of a suitable sedimentation tank fitted with mechanical sludge removal arrangement. Now here in the bracket it is given that the sedimentation tank is fitted with the mechanical sludge removal arrangement. Abhi ye dene ka importance kya hai? If at all it is provided with the mechanical sludge removal arrangement, इसका meaning क्या है कि जैसे sedimentation process हो रहा है वैसे simultaneously नीचे से mechanical arrangement से sludge भी remove होते जा रहा है. If you remember in the last to last lecture, I have shown you कि नीचे कैसे mechanical scrappers होते हैं जो move होते हैं धीरे धीरे. For example, it was a circular tank, बराबर. तो उसमें क्या है, जैसे सेडिमेंटेशन प्रोसेस तो हो ही रहा है, दैट इज वाटर इज फ्लोइंग विद अ वेरी लो वेलोसिटी एंड प्लस साइमल्टेनियसली जो बॉटम में मैकेनिकल स्क्रैपर्स है वो एट अ वेरी लो वेलोसिटी दे कीप ऑन रोटेटिंग और जितना भी सेडिमेंट डिपॉजिट हुआ है उसको वो ढिकलते जाते हैं. स्लज रिमूवल पाइप है और एक हॉपर जैसा सेक्शन होता है उसको स्लज रिमूवल पाइप अरेंज हुआ रहता है. तो वो जो स्क्रैपर्स होते हैं जैसे झाड़ू, झाड़ू हम कैसे करते हैं कचरा निकालते हैं झाड़ू से, वैसे मैकेनिकल स्क्रैपर है जो पूरा स्क्रैप आउट करता है स्लज. ओके, और वो एक हॉपर में उसको डिपॉजिट करते जाता है विच इज एट द बॉटम ऑफ द सेडिमेंटेशन टैंक और वहां से जो है वो स्लज पाइप में वो स्लज जाता है. ओके, सो इसका मीनिंग क्या है कि इट इज फिटेड विद द मैकेनिकल स्लज रिमूवल अरेंजमेंट. अगर द स्लज इज ऑल्सो गेटिंग रिमूव साइमल्टेनियसली अलॉन्ग विद द प्रोसेस, तो तुमको डेप्थ में, मैंने जैसे तुमको बोला था, वेन यू डिसाइड द डेप्थ ऑफ द टैंक, तो डेप्थ ऑफ द टैंक इज नथिंग बट द डेप्थ ऑफ द वॉटर प्लस द फ्रीबोर्ड प्लस द स्लज डेप्थ. करेक्ट, ये तीन को हम ऐड करते हैं, बराबर. बट सिर्फ यहाँ पे मैकेनिकल स्लज रिमूवल अरेंजमेंट दिया हुआ है तो यहाँ पे स्लज डेप्थ प्रोवाइड करने का जरूरत ही नहीं है बिकॉज स्लज इज ऑटोमेटिकली एवरी टाइम गेटिंग डिपॉजिटेड एंड स्क्रैप्ड आउट. करेक्ट, so that is why when in the question it is given that it is fitted with mechanical sludge removal arrangement, so its meaning ye hai ki final depth jab bhi hum tank ka nikalenge usme sludge ka depth consider karne ka nahi. If at all it is not given, agar diya nahi rehta ki it is provided with or not provided, kuch nahi diya hai. Okay, just it is given of a suitable sedimentation tank for raw water supply, ye bracket wala part diya hi nahi hai. Okay, so then you can assume either at the end you can assume, we assume that it is provided with mechanical sludge removal arrangement and that is why the depth will be this. If at all you can assume that, we assume that it is not provided with the mechanical sludge removal arrangement, so the depth will be actual depth of water plus the sludge depth plus the freeboard. Okay, abhi isme diya hua hai isme sludge depth jo hai wo consider karne ka hai. Okay, for raw water supplies, assuming a detention period of 6 hours and the velocity of flow as 20 cm per minute. Okay, so what is given? क्या क्या दिया है इसमें? एक तो 12 million liters per day, मतलब discharge हुआ वो liters per day, meter cube per day, it is nothing but the discharge, that is capital Q. Okay, detention period, that is T, is given 6 hours, मतलब कितने time के लिए water is detained in that पर्टिकुलर सेडिमेंटेशन टाइम, या कितने टाइम के लिए द वॉटर इज टेकिंग टू रीच फ्रॉम इनलेट टू आउटलेट, दैट इज 6 आवर्स, एंड द वेलोसिटी ऑफ फ्लो ऑफ द वॉटर इज 20 सेंटीमीटर पर मिनट. ओके, अभी हमको इसमें से क्या फाइंड आउट करना है, डायमेंशन एल बी एंड एच और डी, जो भी तुम बोलते हो, डेप्थ या हाइट. ओके, सो दैट यू आर सपोज टू फाइंड आउट. सो write it down the question. Chalo, I'll give you a 1 minute itself. Pass likho zara question.
Should I move forward if you have written the question? Okay, so see. सो वॉट इज गिवन नाउ, हम लोग पहले तो गिवन डेटा सारा लिखना है ना. अभी क्या दिया है, क्वांटिटी ऑफ वाटर टू बी ट्रीटेड इन 24 आवर्स, मतलब इन अ डे. मतलब अभी तुमको क्या बताओ, हाँ फॉर एग्जाम्पल अभी वाटर ट्रीटमेंट प्लांट तो पूरा दिन चल रहा है ना, ऐसे नहीं है कि उसको कोई स्टॉप है, 24 आवर्स इट इज वर्किंग, ठीक है. लेकिन सेडिमेंटेशन टैंक का डिटेंशन पीरियड अलग होता है. फॉर एग्जाम्पल इसमें दिया है 6 आवर्स, मतलब एक बैच ऑफ वाटर 6 आवर्स लगेगा उसको डिटेंशन टाइम फॉर इन द सेडिमेंटेशन टैंक, बराबर. द नेक्स्ट बैच ऑफ वाटर अगेन इट विल टेक 6 आवर्स, बराबर. मतलब 12 मिलियन लीटर्स एक दिन में तो ट्रीट हो रहा है, लेकिन 6 आवर्स में कितना ट्रीट हो रहा है वो हम लोग को फाइंड आउट करना चाहिए ना. क्वांटिटी ऑफ वॉटर टोटल कमिंग टू द सेडिमेंटेशन और यू से वॉटर प्योरिफिकेशन प्लांट या वॉटर ट्रीटमेंट प्लांट इज 12 मिलियन लीटर्स पर डे, ओके. लेकिन 6 घंटे में जो डिटेंशन पीरियड है सेडिमेंटेशन टैंक का, उतने टाइम के लिए कितना पानी डिटेन है या कितना पानी वो बैच ऑफ वॉटर भर जाता है उसमें सेडिमेंटेशन टैंक में, दैट आई नीड टू फाइंड आउट, राइट. So, first of all, quantity of water to be treated in 24 hours, that is it, say one day, is 12 million liters. Million liters bole to 10 raised to 6 liters. Okay, so if you don't remember this, you can write somewhere. That is 1 MLD or 1 million liter is nothing but 10 raised to 6 liters. Okay, so 12 into 10 raised to 6 liters. Now, I know that this much is treated in 24 hours. पूरे दिन में इतना पूरा पानी ट्रीट होता है, लेकिन फॉर वन बैच ऑफ वॉटर जो 6 आवर्स लेता है वो कितना पानी है, वो बैच ऑफ वॉटर अगर हम बोलते हैं तो दैट इज हाउ मच लीटर्स. सो क्वांटिटी ऑफ वॉटर टू बी ट्रीटेड ड्यूरिंग द डिटेंशन पीरियड ऑफ 6 आवर्स, अगर मुझे पता है 24 आवर्स में 12 into 10 raised to 6 liters है, तो हाउ मच इज द वॉटर इन 6 आवर्स. So this I can calculate like this, correct? Interpolation से. So what I get is 3 into 10 raised to 6 liters. मतलब एक टैंक सेडिमेंटेशन टैंक में 3 into 10 raised to 6 liters ऑफ वॉटर इज ट्रीटेड वो 6 घंटे में. एक टाइम बोले तो वो 6 घंटे का जो एक स्लॉट है उसमें 3 into 10 raised to 6 liters ऑफ वॉटर इज ट्रीटेड इन द सेडिमेंटेशन टैंक. Now, this also, if you don't remember, you can write somewhere, that is 1 meter cube is nothing but 1000 liters. Okay? याद कैसे रखने का, अगर तुम 1 meter cube practically याद रखने का, उसमें कुछ confusion जैसा है ही नहीं कि 1 meter cube 1000 liter है या 1000 meter cube 1 liter है, ऐसे कुछ confusion होने का नहीं है. If you take a box, say one length, one width and one depth. तो वो हो गया 1 meter cube का बॉक्स, करेक्ट. या कोई कंटेनर है, ओके, 1 meter cube का, उसमें कितना पानी जाएगा. फॉर एग्जाम्पल तुमको अगर कोई बोलता है कि मेरे लेट्स से मेरे सोसाइटी का इन डिमांड जो है वो 5000 liters है, ओके. तो अगर 5000 liters है तो फिर मुझे कितना बड़ा टैंक लगेगा. अगर तुमको कोई पूछेगा कि कितना मीटर क्यूब का टैंक लगेगा मुझे अगर मेरा 5000 लीटर्स का वाटर डिमांड है, तो देन यू शुड इमीडिएटली टेल हाउ मच इट विल रिक्वायर, ओके. तो हाउ यू विल से, सी 1 meter cube में इट इज 1000 liters, ओके. अगर मैं 1 meter 1 meter length width and 1 meter depth का एक कंटेनर लेती हूँ तो उसमें, और एक एक लीटर करके पानी भरते जाते हैं उसमें, तो 1 liter ऑफ वॉटर, 1000 liters ऑफ वॉटर कैन बी अकोमोडेटेड इन दैट 1 meter cube, ओके. सो इट इज लाइक दैट. तो अगर मैं 5000 liters बोलती हूँ तो इट इज 5 meter cube, ओके. सो रिमेम्बर दैट, दैट इज 1 meter cube इज इक्वल टू 1000 liters. तो इसको भी हमने 3 into 10 raised to 6 liters है, तो इसको मुझे मीटर क्यूब में कन्वर्ट करने का था, ओके. तो दैट इज वाई इट इज 3 into 10 raised to 3 meter cube. हम लोग मीटर क्यूब क्यों निकाल रहे हैं, क्योंकि हमको डायमेंशन निकालना है ना. लीटर में तो हमको नहीं चाहिए डायमेंशन, तो मीटर क्यूब में, मीटर में मिलेगा ना. सो देन यू कैलकुलेट दैट इज 3 into 10 raised to 3 cubic meter.
हम लोग क्या बोल रहे हैं कि उतना पानी जो है 3 to 10 to 6 liters बैठ जाता है वो सेडिमेंटेशन टैंक में. मतलब एक्चुअल में हमने क्या निकाला, वॉल्यूम ऑफ द सेडिमेंटेशन टैंक वी हैव फाउंड आउट. सो द कैपेसिटी ऑफ द टैंक रिक्वायर्ड इज 3000 क्यूबिक मीटर. ओके, सो वी हैव फाउंड आउट द कैपेसिटी और व्हाट यू कैन से इज द वॉल्यूम ऑफ द सेडिमेंटेशन टैंक. ठीक है, देन द वेलोसिटी ऑफ फ्लो टू बी मेंटेन थ्रू द टैंक ये गिवन है, दैट इज 20 सेंटीमीटर पर मिनट. बट बिकॉज एवरीथिंग इज इन मीटर्स, यू आर सपोज टू कन्वर्ट दिस ऑल्सो इन टू मीटर पर मिनट. ओके, दैट इज 0.2 मीटर्स पर मिनट. ठीक है, हो गया ये वेलोसिटी ऑफ द फ्लो भी. नाउ आई नो दैट इज द लेंथ ऑफ द टैंक. नाउ यहाँ क्या दिया है, ओके, यहाँ पे देखो कहीं पे दिया नहीं है कि कौन से टाइप का सेडिमेंटेशन टैंक है, सर्कुलर है या रेक्टेंगल है या कुछ दिया नहीं है. ओके, सो वी हैव अज्यूम इट बिकॉज रेक्टेंगुलर में तुमको इजी भी है कैलकुलेशन. वी हैव अज्यूम दैट इज द रेक्टेंगुलर सेडिमेंटेशन टैंक. सो द लेंथ ऑफ द टैंक क्या होगा, वेलोसिटी इंटू द टाइम, ये हम लोग निकालते हैं ना, वेलोसिटी इंटू टाइम इज नथिंग बट द डिस्टेंस. ओके, सो द वॉटर टू फ्लो फ्रॉम इनलेट टू आउटलेट दैट इज द डिटेंशन पीरियड इज 6 आवर्स और उसका वेलोसिटी मुझे पता है कि 0.2 मीटर्स पर मिनट है. सो द लेंथ ऑफ द टैंक आई कैन फाइंड आउट. सो द लेंथ ऑफ द टैंक इज नथिंग बट द वेलोसिटी ऑफ द फ्लो इन टू द डिटेंशन पीरियड. ओके, सो दैट इज नथिंग बट 0.2 मीटर पर मिनट. That was the velocity of the flow and 6 hours detention time था जिसको मिनट में कन्वर्ट किया, that is 6 into 60. So what I get the length of the tank is 72 meters. Okay, so एक dimension मिल गया, that is 72 meter. Okay, now because मैंने तुमको बोला कि हमको यहाँ पे volume मिल गया ना 3000 cubic meter बराबर, तो अगर ये volume मिल गया और मेरे पास कोई भी एक dimension है तो आई कैन फाइंड आउट द एरिया. तो अगर मेरे पास लेंथ है, ओके, तो मुझे कौन सा एरिया मिलता है, बी इंटू एच, विड्थ इंटू हाइट, एंड विड्थ इंटू हाइट इज नथिंग बट द क्रॉस सेक्शनल एरिया. मैंने बताया था ना तुमको सरफेस एरिया जब हम बोलते हैं तो एल इंटू बी सरफेस एरिया या प्लान एरिया, लेकिन क्रॉस सेक्शनल एरिया उसको तुम कट करोगे. ओके, और फ्लो जो है वो क्रॉस सेक्शन से पास हो रहा है. ओके, सो दैट क्रॉस सेक्शनल एरिया इज नथिंग बट योर बी इनटू एच. सो क्रॉस सेक्शनल एरिया ऑफ द टैंक विल बी कैपेसिटी, जो वॉल्यूम निकला था 3000, डिवाइडेड बाय द लेंथ ऑफ द टैंक जो हमने कैलकुलेट किया था 72. सो व्हाट आई गेट द क्रॉस सेक्शनल एरिया एट 41.67 व्हिच इज नथिंग बट 41.7 मीटर स्क्वायर. दिस आई हैव गॉट द वॉल्यूम, द एरिया, क्रॉस सेक्शनल एरिया ऑफ द टैंक. Now what I will do is, now what you can do is, you can assume the depth of the water in the tank. तुमको मैंने assumptions में दिया था कि you can assume the depth from this value to this value. Okay, so this is also one of the method where you can assume one thing. Okay, so you can assume the water depth in the tank as 4 meter. Okay, so the width of the tank required will be obviously 41.7, that is your area divided by the depth which is assumed, so it becomes 10.4 meter what the width. Okay, abhi ye humne water depth, acha agar tumne assumptions mein kahin pe water depth nahi likha rahega to udhar water depth likhna, agar if depth likha rahega to. So water depth we have assumed as 4 meter. तो वहां पे ऑब्वियसली हम लोग फ्री बोर्ड जो है वो ऐड करेंगे, स्लज डेप्थ ऐड नहीं करेंगे, पहले ही बताया था. सो व्हेन एडिंग फ्री बोर्ड ऑफ 0.5 मीटर द ओवरऑल डेप्थ ऑफ द टैंक, नाउ दिस इज द डेप्थ ऑफ द टैंक, हर जगह पे अभी हम डेप्थ ऑफ द वॉटर बोल रहे थे, दिस इज द डेप्थ ऑफ द टैंक. सो डेप्थ ऑफ द टैंक विल बी द फ्री बोर्ड प्लस द 4 मीटर वॉटर डेप्थ. ओके, सो दैट बिकम्स योर 4.5 मीटर. So hence the rectangular tank का जो sedimentation tank का dimension है 72 meter as length, 10.4 meter as width and 4.5 meter as the depth. It is so easy, the numerical is so easy if you see. Okay, so now write it down everything. Write down the solution.
मैंने उस दिन बताया था कि हम वाटर के क्वांटिटी से डायमेंशन निकालते हैं, तो वाटर के क्वांटिटी से अगर हम डायमेंशन की कैपेसिटी निकाला, कैपेसिटी से फिर एरिया निकाला, ओके, तो व्हेन आई एम यूजिंग द वाटर क्वांटिटी फॉर कैलकुलेटिंग द डायमेंशन, द डेप्थ इज ऑलवेज द वाटर डेप्थ.
Jagra, what happened? Can I rejoin? I mean, what happened? मतलब लीव करके फिर से रिजॉइन करना है ऐसा? Now you are there in the lecture, no? So be in the lecture. I hope you have written this. Okay, so I guess you people have completed this solution. So we will move forward to the next numerical. Okay, in case if you haven't, do let me know. Okay, then I can stop. Now the next numerical is almost similar. This you can solve it by your own. It is almost, I would say, easier than the first one, I would say. Okay, so I am not going to provide you the solution. You start by your own and then we will go to the solution. So you are supposed to write down this numerical also. So it is a rectangular settling tank. It is given that it is a rectangular settling tank. Okay, without mechanical equipment. Now without, there it was given with the mechanical equipment. Here it is without mechanical equipment. Okay, is to treat 1.8 million liters per day of raw water. मतलब यहाँ पे जो है 1.8 into 10 raised to 6 liters per day of water. ठीक है. The sedimentation period is to be 4 hours. The velocity of flow is 8 centimeter per minute. यहाँ पे भी यू हैव गिवन द डिटेंशन पीरियड दैट इज 4 आवर्स एंड द वेलोसिटी ऑफ फ्लो इज 8 सेंटीमीटर पर मिनट. द डेप्थ ऑफ द वाटर एंड द सेडिमेंट इज 4.2 मीटर. नाउ सी यहाँ पे जो है हमने जैसे पहले वाले न्यूमेरिकल में डेप्थ अज्यूम किया था ना, यहाँ पे डेप्थ ऑलरेडी गिवन है सो यू डोंट हैव टू अज्यूम एनीथिंग. ओके, सो द डेप्थ ऑफ द वाटर एंड द सेडिमेंट, वाटर प्लस सेडिमेंट इज 4.2 मीटर. If an allowance of 1.2 meter for sediment is made, what should be the length and width of the basin? Matlab kya? If an allowance of 1.2 meter for sediment is made, matlab इन्होंने क्या पहले दिया है कि 4.2 मीटर क्या है, डेप्थ ऑफ द वाटर प्लस सेडिमेंट का डेप्थ. अगर उसमें से 1.2 मीटर सेडिमेंट का डेप्थ है तो एक्चुअल डेप्थ ऑफ द वाटर कितना है, 3 मीटर. ओके, सो व्हेन यू आर यहाँ पे जैसे हमने अज्यूम किया था 4 मीटर और इसको डिवाइड किया था ना एरिया को 4 से, यहाँ पे अभी यहाँ पे जैसे वाटर डेप्थ निकलता है 3 मीटर, तो फिर तुमको सिमिलरली क्रॉस सेक्शनल एरिया जो मिलेगा उसको तुमको 3 से डिवाइड करना है, ना कि 4.2 से और ना ही 0.5 ऐड करना है फ्रीबोर्ड का. फ्रीबोर्ड का यहाँ पे कुछ लेना देना नहीं है फिलहाल. ओके, so you only have to deal with the water depth in the calculation. Okay,
So what should be the length and width of the basin? So try doing it. It is the same way, same. We'll give you 2 minutes. You start doing it and then we will again look to the solution. So I think I move forward with the solution. See, you must have calculated also. That is, the water supply is given 1.8 into 10 raised to 6 liters for a particular day. Then 4 hours अगर डिटेंशन पीरियड दिया है तो मुझे फाइंड आउट करना है कि 4 hours में कितना पानी उसमें सेडिमेंटेशन टैंक में आएगा. सो इट कम्स टू 0.3 इंटू 10 रेज टू 6 लीटर्स विच इज नथिंग बट 300 क्यूबिक मीटर. एंड 300 क्यूबिक मीटर इज नथिंग बट द वॉल्यूम ऑफ योर सेडिमेंटेशन टैंक. बराबर. देन फ्लो वेलोसिटी इज गिवन 8 सेंटीमीटर पर मिनट. ओके. Now, this flow, अभी यहाँ पे मेरा कुछ तो एक मिस्टेक हुआ है. इट इज 8 मीटर और 8 सेंटीमीटर. ओके. सो आई गेस हियर वी हैव रिटन करेक्टली. हाँ. सो इफ इट इज 8 सेंटीमीटर पर मिनट, आई नीड टू दिस थिंग कन्वर्ट इट इनटू मीटर्स पर मिनट. सो मैंने यहाँ पे देखो 8 ही लिखा है डायरेक्टली. Okay, but then if you could see here, it is centimeter. So don't get confused here. That is flow velocity. अगर मैंने यहाँ पे भले ही 8 लिखा है, 8 centimeter per minute into 4 into 60. But what I am getting the length is 1920 centimeter. Like previous numerical, you can convert this 8 centimeter into 0.8 meter also. Not a problem. मैंने उसको बाद में convert कर दिया. It doesn't make any difference. Okay. So this 8 centimeter per minute into the detention time, that is velocity into the time, okay, that gives me 1920 centimeter as the length, which is nothing but 19.2 meters. Okay, then the cross sectional area I can find out from the length, that is capacity divided by the length. So that gives me cross sectional area, which is 15.63 meter square. Okay. Then the depth of the sediment and water is given as 4.2 meter and the depth of the sediment is given as 1.2 meter. This is all the given data, both the things, right? So the water depth becomes 3 meters. So then width of the tank you can calculate by cross-sectional area, that is 15.63, divided by the water depth, which is 3 meter. Okay, so what you get is the width of the tank. So now you have got the length also, you have got the water depth, and you have got the width of the tank also. Now in this water depth, you are supposed to add, okay, so here I have not written the last line where you can write the dimensions. And why I have not written? Because question mein kya pucha hai? Question mein pucha hai ki length aur width kitna hai. Bas, itna hai pucha. Pehle wale question mein kya tha? Ki dimensions tumko likhne ke the. मतलब तुमको एल भी लिखना था, बी भी लिखना था और डी भी लिखना था. और फिर तुमको डी लिखते टाइम उसमें
फ्री बोर्ड या स्लश जेट ऐड करना है नहीं करना है वो डिसाइड करके करना था, बराबर। यहाँ पे लास्ट में डेप्थ का कुछ दिखाया ही नहीं, क्योंकि क्वेश्चन में क्या पूछा है, इट इज जस्ट आस्किंग मी दी लेंथ एंड विड्थ। तो बस मैंने फिर लेंथ निकाल दिया कि 19.2 मीटर एंड विड्थ निकल गया 5.21 मीटर। सो हियर माय न्यूमेरिकल एंड्स। ओके, फॉर एग्जाम्पल अगर इसमें भी इन्होंने पूछा रहता कि डायमेंशन निकालो, तो मैं एल तो लिखती, ये बी भी है दैट इज विड्थ, एंड डी लिखने के टाइम इट वुड बी 4.2 तो रहता, प्लस 0.5 मीटर फ्री बोर्ड दैट इज 4.7 मीटर वुड बी माई टोटल डेप्थ ऑफ द टैंक। ओके, सो आई होप यू ऑल्सो मस्ट हैव गॉट दिस आंसर्स। अगर लिखा नहीं, अगर नहीं किया रहेगा सॉल्व या, तो मैं एक मिनट के लिए रखती हूँ ये ऑन। Okay, I hope you people have done with this so that we can move to the next numerical. Okay. Now the next numerical. See, what is given? A circular. Abhi rectangle tha pehle do numerical mein. Now you have a circular sedimentation tank. Okay. A circular sedimentation tank fitted with standard mechanical sludge removal equipment. अब इसमें भी sludge removal equipment है, इसका meaning sludge depth consider करना नहीं है. Okay, so circular sedimentation tank fitted with standard mechanical sludge removal equipment is to handle 3.5 million liters per day of raw water. Okay, so मतलब 3.5 million liters per day of raw water वहाँ पे आ रहा है. If the retention period of the tank is 5 hours and the water depth of the tank is 3 meters, what should be the diameter of the tank? Retention period दिया है, water depth दिया है, मतलब एक तो dimension मिल गया है. और जब हम circular tank का बोलते हैं तो you have two dimensions only, that is diameter and the depth. Correct. So depth दिया है और diameter find out करना है. Okay. So what will be the solution for it? क्वांटिटी ऑफ रॉ वाटर टू बी ट्रीटेड कितना दिया है, 3.5 10 raised to 6 लीटर्स.
पर डे ओके पहली हमेशा सेडिमेंटेशन टैंक में आवर फर्स्ट स्टेप इज ऑलवेज टू कन्वर्ट दिस पर डे टू पर आर आई मीन टू गेट द वॉटर डिटेन फॉर दैट पर्टिकुलर डिटेंशन पीरियड ओके वो तुम्हारा फर्स्ट स्टेप है कोई भी सेडिमेंटेशन टैंक डिजाइन करने के लिए दैट इज 3.5 10 रेज़ टू 6 लीटर्स पर डे में तो आ ही रहा है लेकिन 5 आवर्स डिटेंशन पीरियड है सेडिमेंटेशन टैंक का तो उस 5 आवर्स में कितना पानी डिटेन है उस सेडिमेंटेशन टैंक में सो क्वांटिटी ऑफ रॉ वाटर टू बी ट्रीटेड ड्यूरिंग द डिटेंशन पीरियड ऑफ 5 आवर्स दैट इज द कैपेसिटी ऑफ द टैंक विल बी 3.5 इंटू 10 रेस टू 6 लीटर्स डिवाइडेड बाई 24 क्योंकि ये पर डे था इंटू 5 दैट इज योर डिटेंशन पीरियड So what you get is 728 into 10 raised to 3 liters और मुझे इसको मीटर क्यूब में कन्वर्ट करना है टू गेट द वॉल्यूम ऑफ द टैंक सो आई गेट इट एज 728 मीटर क्यूब बराबर बिकॉज 1 मीटर क्यूब इज इक्वल टू 1000 लीटर्स सो आई गेट द वॉल्यूम और यू कैन से द कैपेसिटी कैपेसिटी वॉल्यूम वन एंड द सेम मीनिंग ओके सो दैट बिकम्स 728 मीटर क्यूब Okay, so the capacity of the circular tank of depth H and dia D is given by, you have written this formula, retention period for circular tank. See in your notes while writing the design considerations. Kya tha wo? Retention time for the circular sedimentation tank. It is also V upon Q, that is volume upon the discharge, meter cube divided by meter cube per second lenge, toh obviously tumko time hi milega. बट उसमें जब वॉल्यूम है द सर्कुलर टैंक का दैट वॉल्यूम वॉज दिस फॉर्मूला एंड वाई दिस फॉर्मूला बिकॉज सर्कुलर टैंक इज नॉट द कंप्लीट सर्कुलर थ्रू आउट इट्स वॉल्यूम इट हैज अ कॉनिकल बॉटम दैट इज वाई द वॉल्यूम इज डिफरेंट एंड द डिफरेंट फॉर्मूला फॉर दैट पर्टिकुलर वॉल्यूम इज दिस d square into 0.011 d plus 0.785 h where this d is nothing but the diameter and this h that is capital H is nothing but the side water depth okay so then volume you have d square that is the diameter that I need to find out then 0.785 h that is 3 that I have okay so when you solve this numerical equation wherein you just don't have the d small d okay so when you solve this equation tumko wo calcium mein karte time trial and error basis pe then you will find out that d small d comes to 17.3 meters okay see you are not supposed to write it down everything directly you are supposed to calculate also it might happen the answer written here is wrong or you are getting something else or something like that so you need to even solve it and not just write the solution so we'll start from the first so this was a very easy numerical that is from just the volume formula you can find out the diameter of the tank that is सर्कुलर टैंक का तुम्हारे पास डेप्थ है सिर्फ डायमीटर फाइंड आउट करना है तो ये वॉल्यूम के फॉर्मूले से यू कैन फाइंड आउट ओके सो वी विल स्टार्ट फ्रॉम द फर्स्ट राइट डाउन द न्यूमेरिकल फर्स्ट
If you don't understand any word or the writing, do let me know. Do let me know if you are done with this. Do calculate also, just do not write it. One day we'll keep a lecture like this, that everyone should keep your video on. So I need to see who is sleeping and who is using calculator or who is just doing some other thing. One day we'll do like that. Everyone will keep their video on. So be ready from the next lecture, that is from the next week. Any day I can tell you to on your video, anyone I can tell you to on your video. So be in that condition that you are actually sitting physically for a lecture. Just don't be lying on your bed and sleeping. Okay, so you should be ready from next, or maybe now also I can tell you to on your video, anyone. Okay, so I hope you have written this. So we still have time, so we will go to the next numerical. Okay, because we have still time, we have 7, 7, 8 minutes, we still have. Now this numerical actually came into the paper also. That is, two primary settling basins are 26 meters, okay, in diameter. अभी अगर इसमें diameter देते हैं तो तुमको पहले समझ में आ गया ना कि it is circular settling basin, बराबर settling basin या sedimentation tank, sedimentation basin, clarifier, one and the same, okay.
So two primary settling basins are 26 meter in diameter with 2.1 meter side water depth. ओके मतलब 26 मीटर उनका डायमीटर है एंड 2.1 मीटर जो है डेप्थ है. सिंगल एफ्लुएंट वियर्स आर लोकेटेड ऑन द पेरिफेरीज ऑफ द टैंक. नाउ वियर्स ओके दैट इज वाटर व्हेन ओवरफ्लोस इनटू द सर्कुलर सेडिमेंटेशन टैंक देन इट ओवरफ्लोस थ्रू द वियर्स इनटू द चैनल दैट इज प्रोवाइडेड एट द पेरिफेरी. पेरिफेरी बोले तो सर्कमफ्रेंस ऑफ द टैंक. और फिर वो पानी जो है वो साफ पानी ना ओवरफ्लो होके ऊपर का जो आ रहा है वियर्स से ओवरफ्लो होके जो सर्कुलर सर्कमफ्रेंस पे जो चैनल है पेरिफेरी ऑफ द टैंक पे आ रहा है वो चैनल में से देन इट इज लेट टू द नेक्स्ट ट्रीटमेंट यूनिट. करेक्ट. सो फॉर अ वॉटर फ्लो ऑफ 26,000 मीटर क्यूब पर डे. ओके अभी यहाँ पे लीटर्स मैंने डायरेक्ट उन्होंने 26,000 मीटर क्यूब दिया. कैलकुलेट द सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम. ओवरफ्लो रेट क्या क्या कैलकुलेट करना है देखो. पहले तो सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम. द नेक्स्ट इज द ओवरफ्लो रेट. ओवरफ्लो रेट रिमेंबर डिस्चार्ज अपॉन द सरफेस एरिया. ओके इन मीटर क्यूब पर मीटर स्क्वायर डे. बराबर इसका यूनिट तो यही होता है ना. मीटर क्यूब पर डे डिस्चार्ज एंड मीटर स्क्वायर इज द सरफेस एरिया. डिटेंशन टाइम निकालना है इन आवर्स एंड वियर लोडिंग इन मीटर क्यूब पर मीटर पर डे. ओके वियर लोडिंग इज नथिंग बट डिस्चार्ज अपॉन द लेंथ ऑफ द वियर ऐसा बोला है. और सिंगल वियर है सिंगल एफ्लुएंट वियर लिखा है ना. सिंगल मतलब क्या तुम्हारे पेरिफेरी बोले तो सर्कमफ्रेंस पे दिस वियर्स आर प्रोवाइडेड. तो अगर हम वियर लेंथ अगर बोलते हैं तो वियर लेंथ इज नथिंग बट द लेंथ ऑफ योर सर्कल सर्कुलर टैंक. और लेंथ ऑफ द सर्कुलर टैंक इज नथिंग बट द सर्कमफ्रेंस ऑफ द सर्कुलर टैंक. बराबर. सो मीटर क्यूब इज डिस्चार्ज अपॉन द सर्कमफ्रेंस ऑफ द सर्कुलर टैंक मीटर. ओके that is nothing but the wear loading because the circumference of the tank is nothing but the length of the wear. okay so all these things you are supposed to find out. now yahan pe sabse pehle mistake main batati hu ki students ne yahan pe mistake kahan pe kiya tha. matlab because this came into this what you say just a minute. ha yahan pe tum dekho okay we will solve the numerical and then you can find out the where the students would have done the mistake. now what you have given is side water depth diya hai length diya hai that is 26 meter length I mean sorry the diameter diya hai that is 26 meter side water depth hai 2.1 meter and the discharge that is 26,000 meter cube per day. now I know that is detention period for circular tank. iska formula jo hai ye hai V upon Q. ये डायरेक्टली ये फॉर्मूला क्यों स्टार्ट किया क्योंकि भले ही डिटेंशन पीरियड लास्ट में पूछा है आई मीन द थर्ड इट इज आस्क्ड बट तुम फॉर्मूला देखो ना डिटेंशन पीरियड का उसमें क्या क्या चाहिए रहता है. D चाहिए रहता है दैट इज द डायमीटर जो कि दिया हुआ है. H चाहिए रहता है दैट इज द साइड वाटर डेप्थ वो भी क्वेश्चन में दिया है. Q चाहिए दैट इज द डिस्चार्ज वो भी क्वेश्चन में दिया है. जब ये तीन चीजें है तो फर्स्ट व्हाट यू कैन फाइंड आउट इज द डिटेंशन पीरियड. ओके सो हाँ द मिस्टेक वॉज हियर. नाउ इट इज गिवन 26,000 मीटर क्यूब पर डे आ रहा है. ओके सो एक्चुअली 26,000 मीटर क्यूब पर डे ये टोटल वाटर फ्लो है जो आ रहा है. ओके फॉर अ वॉटर फ्लो ऑफ 26,000 मीटर क्यूब पर डे इन द सेंस जो टोटल वॉटर फ्लो है वो 26,000 मीटर क्यूब पर डे आ रहा है. ओके नाउ व्हाट हैपेंस इज भले ही 6-6 घंटा यहाँ पे 4 घंटा जो भी डिटेंशन पीरियड है लेकिन पूरा 26,000 मीटर क्यूब पर डे जो है वो पास होके जाता है हर यूनिट में से. बराबर. लेकिन जब भी हम प्राइमरी सेटलिंग टैंक बोल रहे हैं दो देने का पर्पस क्या होता है तुमको याद है मैंने जब बताया था तुमको कि तुमको अगर डायमेंशंस भी ज्यादा मिलते हैं तो व्हाट यू फ्रॉम द कैलकुलेशन इफ यू गेट द डायमेंशंस मोर व्हाट यू डू इज यू डिवाइड द सेटलिंग टैंक इनटू नंबर ऑफ सेटलिंग टैंक्स. बराबर. तो तुम्हारा डिस्चार्ज जो है वो भी डिवाइड हो जाएगा ना.
डिस्चार्ज से हम लोग डायमेंशन निकालते हैं टैंक का, लेकिन डायमेंशन टैंक के बहुत बड़ा निकला अगर, बहुत बहुत एरिया है उसका, बहुत वॉल्यूम है, विच इज प्रैक्टिकली नॉट पॉसिबल ऑन दैट साइड. सो व्हाट यू डू इज यू डिवाइड दैट सेडिमेंटेशन टैंक इनटू नंबर ऑफ सेडिमेंटेशन टैंक, मतलब डिस्चार्ज भी जो है वो डिस्चार्ज भी डिवाइड हो जाता है हर सेडिमेंटेशन टैंक में, बराबर. ऐसा नहीं है इसलिए एक केस में भी कि अगर 26,000 मीटर क्यूब पर डे में अगर बोल रही हूँ, फंक्शन तो सेटलिंग टैंक का वही है, अगर मैं 10 प्रोवाइड करूँ या 50 प्रोवाइड करूँ या 2 प्रोवाइड करूँ, प्राइमरी सेटलिंग टैंक का फंक्शन तो वही है, वो यूनिट तो अलग नहीं है, फंक्शन उसका सेम ही है. इट इज जस्ट दैट डिस्चार्ज आता है तो वो डिस्चार्ज को डिस्ट्रीब्यूट करना है सेटलिंग टैंक में, इसलिए नंबर ऑफ सेटलिंग टैंक प्रोवाइड करते हैं. तो अगर यहाँ पे 2 प्राइमरी सेटलिंग टैंक दिया है तो ये जो डिस्चार्ज है इट हैज टू बी डिवाइडेड इनटू 2. एक सेटलिंग टैंक में एक दिन में फिर कितना आ रहा है, इट इज 13,000 मीटर, इसका हाफ 26 का 13 ना, तो मतलब एक सेटलिंग टैंक में 13,000 मीटर क्यूब पर डे आता है और दूसरे सेटलिंग टैंक में 13,000 मीटर क्यूब पर डे आता है. सो यहाँ पे जो है वो स्टूडेंट सब स्टूडेंट्स ने मिस्टेक किया था मैक्सिमम कि 26,000 पर मीटर क्यूब पर डे ही डिस्चार्ज ले लिया था हर एक, मतलब दोनों भी सेटलिंग टैंक का मिला के नहीं, एक सेटलिंग टैंक का भी 26, दूसरे सेटलिंग टैंक का भी 26 ले लिया था, विच इज रॉन्ग. This 26,000 is getting divided into the number of the settling tanks. तो यहाँ पे जब हम कैलकुलेट करते हैं डिटेंशन पीरियड, जब मैं बोल रही हूँ डिटेंशन पीरियड एक टैंक का अभी हम फाइंड आउट कर रहे हैं, ओके, दोनों का फंक्शनिंग सेम है, दोनों का डायमेंशन सेम है, दोनों का डिटेंशन पीरियड भी सेम ही रहेगा, ओके, सो दोनों का डिस्चार्ज भी जो है वो इक्वली डिवाइड होगा. Okay, so that is why here when you take discharge Q, it is nothing but the half of the total discharge. Okay, that is 13,000 meter cube per day. 26,000 nahi. Okay, so that is detention period will be T square into 0.011 D into 0.785 H. Ye toh mujhe pata hai V divided by Q. D mujhe pata hai it is 26 meter. H, that is side water depth, it is given as 2.1 meter. Given hai na? Question mein it is already given. Okay. So, and this Q is nothing but the half of the total discharge. Okay, detention period, ek tank ka nikal rahe, dusre tank ka bhi same hi rahega, but discharge rahe, wo half hoga. Okay, so half, that is 13,000 meter cube per day, जिसको हम मीटर क्यूब पर आर में कन्वर्ट करेंगे. नाउ यहाँ पे तुमको लीटर्स में कन्वर्ट करने का जरूरत नहीं है डिस्चार्ज को, क्योंकि ऊपर के सारे डायमेंशन जो है वो मीटर्स में ही है. सो यू आर सपोज टू कीप दिस इन मीटर क्यूब पर आर, आर क्यूब, क्योंकि इससे ही हमको डिटेंशन पीरियड मिलेगा आर से. ओके, सो मीटर क्यूब पर आर विल बी माई डिस्चार्ज एंड थर्ड फ्रॉम द डिटेंशन पीरियड फॉर्मूला आई गेट the detention period as 2.41 hours. Okay. So that I get as detention period. Understood this? Simple. How you can find out detention period and how you are supposed to divide the discharge into the number of sedimentation tanks given. Okay. So I think we will stop here. We should not go in, you know, hurry to complete this numerical. We will continue this in the next lecture. To find out the other three things, surface area and volume, or flow rate and wear load, that we will find out.